नमस्कार दोस्तों, बेनाडिल सिरप मुख्य रूप से खांसी और सर्दी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, नाक में जमाव, छींकना, आंखों से पानी आना और गले की खराश जैसी समस्याओं में भी राहत देती है। इसके सक्रिय तत्वों में डाइफेनहाइड्रामाइन एक एंटीहिस्टामिन, अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट, सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक एजेंट यानी बलगम को पतला करने वाला आदि शामिल होते हैं। बेनाडिल सिरप बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी के द्वारा उसे निकालने में आसानी हो जाती है और इससे खांसी में भी राहत मिलती है। यह एलर्जी के लक्षणों को भी रोकता है और गले की खराश और आंखों के एलर्जी के लक्षणों को भी कम करता है। कृपया किसी भी प्रकार की दवा का इस्तेमाल डॉक्टर के परामर्श के बाद ही करें। धन्यवाद।